नमस्ते दोस्तों। आज मैं अनबॉक्सिंग करने वाला हूँ पोर्ट्रॉनिक्स का बबल वायरलेस कीबोर्ड जो 2.4 गीगाहर्ट्ज़ का है एंड ये इसका ब्लूटूथ कनेक्टिविटी है 5.0। तो चलिए इसको अनबॉक्सिंग करते हैं। मैं एक हाथ से अनबॉक्सिंग कर रहा हूँ क्योंकि मैं दूसरे हाथ में मोबाइल पकड़ के रखा है, तो थोड़ी प्रॉब्लम हो रही है, तो प्लीज़ एडजस्ट कर लीजिएगा। ये मैंने अमेज़ॉन से परचेज़ किया है। इसको खोलते हैं। तो चलिए इसको अभी खोल के देखते हैं। तो इसका बॉक्स की क्वालिटी है ऐसा, आप देख सकते हैं, ठीक ठाक की क्वालिटी है और ये मुझे पड़ा है 849 रुपीज़ को। तो चलिए देखते हैं इसको ऐसे खोला जाता है। तो इस साइड से इसको अनबॉक्सिंग करते हैं। ये विंडोज़ और एप्पल दोनों डिवाइस में ही कनेक्ट हो जाता है। इसका बॉक्स की क्वालिटी बहुत ही अच्छा लग रहा है मुझे। प्राइस के अनुसार देखते हैं खोल के। इसके साथ इसको मैनुअल गाइड बुक और इसका वारंटी कार्ड है, जिसके साथ आप वारंटी रजिस्टर कर सकते हैं क्यूआर के द्वारा या ऑनलाइन। इसका बुक्स है, इसको हटाते हैं। इसके बॉक्स को भी हटाते हैं अभी। चलिए आप देखते हैं कीबोर्ड की क्वालिटी। कीबोर्ड को ओपन करते हैं। पर्सनली मैं बोलूँ तो मुझे कीबोर्ड देखने में तो बहुत ही अच्छा लग रहा है इस प्राइस रेंज के हिसाब से, क्योंकि आप लॉजिटेक का देख सकते हैं। इसका सेम डिज़ाइन का प्राइस है उसका 2699 रुपीज़ और ज़ेब्रॉनिक्स का इस सेम चीज़ का प्राइस है 1400 रुपीज़। तो उस प्राइस के तुलना में ये तो बहुत ही कम है। और स्विच का क्वालिटी भी मुझे ठीक ठाक ही लग रहा है इस प्राइस रेंज में, मतलब ठीक ठाक ही है। और एक टाइपिंग मशीन की तरह ये फ़ील देता है इसके स्विच एंड एक्सेट्रा, देखने में भी बहुत अच्छा है। चलिए देखते हैं इसको बैक साइड में क्या-क्या है। तो इसमें आप देख सकते हैं कोई ऑन ऑफ का बटन तो नहीं है और ये हर समय ओपन रहता है, मतलब सेल डालने के बाद इसको ऑफ़ करने का कोई ऑप्शन नहीं है। एक डोंगल मिला है मुझे इसके साथ, इसको वेट निकालते हैं। ये इसका है डोंगल 2.4 गीगाहर्ट्ज़ का और ये ब्लूटूथ से भी कनेक्ट हो जाता है और इसके ट्रिपल ए सेल डालना पड़ता है। मेरे पास सेल ऑलरेडी है, मैं इसका अंदर सेल डालता हूँ। ये टाइप का सेल। तो चलिए इसके अंदर सेल डाल के देखते हैं। इसके अंदर 2 सेल जाता है, तो यहाँ पर 2 सेल मैं डाल रहा हूँ। ओके, ये कंप्लीट हो चुका है। इसमें मैंने सेल डाल चुका हूँ और इसके डोंगल को मैं मेरे लैपटॉप में कनेक्ट करके देखता हूँ। डोंगल है वो बहुत हार्ड है, मैंने बहुत कोशिश से इस डोंगल को लगा पाया हूँ। ये मेरा माउस का डोंगल है, तो इसको बहुत हार्ड है लगाना, बहुत टाइट है। तो इसको लगाने के बाद मैं मेरे डिस्प्ले से इसको कनेक्ट कर चुका हूँ। चलिए देखते हैं इसको यूज़ करते। हाँ, गूगल पे ट्राई करके देखते हैं। तो कुछ ट्राई टाइप करके देखते हैं।
तो दोस्तों अब तक मैंने इस कीबोर्ड को कनेक्ट किया था मेरे लैपटॉप के साथ, और मतलब मैं इस स्क्रीन में आपको दिखा रहा था कि मैंने टाइप करके दिखाया था कि टाइप हो रहा है। पर मैं अभी इसको ब्लूटूथ कनेक्टिविटी के द्वारा मैं मेरे टैबलेट में आ चाहता हूँ। तो देखिए, अभी टैबलेट ऑन हो चुका है। इसको पहले मैं ब्लूटूथ ऑन कर देता हूँ। देख सकते हैं यहाँ पर ब्लूटूथ का ऑप्शन है, और यहाँ पर मुझे करना पड़ेगा ब्लूटूथ को कनेक्ट करने के लिए FN, और उसके साथ ये ब्लूटूथ वाला करना पड़ेगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ब्लूटूथ के इंडिकेटर ऑन हो चुका है। पेयर न्यू डिवाइस, ये देखिए बबल 3.0, ये आप देख सकते हैं। तो इसको हम कनेक्ट करने जा रहे हैं अभी। ये कनेक्ट हो चुका है, देख सकते हैं। तो चलिए इसको टाइप करके देखते हैं। तो मैं गूगल पे आ चुका हूँ, अब मैं इसमें टाइप करके देखता हूँ। देख सकते हैं टाइपिंग भी हो रहा है। तो फिर से मैं अब इसको मॉनिटर में कनेक्ट करने के लिए मुझे दबाना पड़ेगा FM, और ये 2.4 गीगाहर्ट्ज़। तो भी मैं FM और ये 2.4 गीगाहर्ट्ज़ का दबाऊँगा। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर मैं इसको ट्राई करके देखता हूँ। फिर से मैं टाइपिंग करके देखता हूँ होता है कि नहीं। ये टाइपिंग कंटिन्यू हो रहा है। तो मुझे तो ये कीबोर्ड ठीक ठाक लगा। इसका बहुत अच्छा तो नहीं बोलूँगा, पर ठीक ठाक है इस प्राइस रेंज में। तो आप चाहे तो ये कीबोर्ड ख़रीद सकते हैं। मेरे को ये कीबोर्ड पड़ा 849 रुपीज़ का। तो मैं डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक भी दूँगा। तो आपको पसंद आए तो आप यहाँ से ख़रीद सकते हैं। थैंक्स फॉर वॉचिंग।